हेलो बच्चों, ये देखो हमारे कितने सारे खिलौने। वाह भाई, बहुत सारे खिलौने अपने पास। तो ये देखो ट्रक डंपर भरे हुए हैं खिलौनों से। देखो कितने सारे खिलौने हैं इसमें। जो इसमें बहुत सारे खिलौने हैं। अरे ये क्या है? ये तो डोरेमोन की ट्रेन आ रही है। क्या है? ये तो डोरेमोन वाली ट्रेन है। ये डोरेमोन का हाउस। ये खुद डोरेमोन। बजा भाई ढोल, बजा बजा बजा। नहीं बजा रहा तो नाराज हो गया लगता है। अरे ये क्या है? ये तो डोरेमोन की सुपर कार है। इधर क्या है? इधर तो वही डोरेमोन की जेसीबी है। अरे वाह, ये क्या है? ये तो डोरेमोन की कार है लगता। ये स्कूल बस, पिंक बस, क्यूट वाली जेसीबी। ये देखो बुलेट ट्रेन कैसे जा रही है, सुपर फास्ट दौड़ रही है अपने प्लेटफॉर्म पे। अरे ये क्या है? डंपर तू भाई क्या क्या लेके आया है? थोड़ा इसको रिता रिता रिता। अरे वाह, ये देखो कितने सारे खिलौने हैं। अरे वाह, इसके बीच से देखो हमारी ट्रेन कैसे आ रही है। साइड करो, साइड करो, साइड हो जाओ, साइड हो। बुलेट ट्रेन को जाने दो, बुलेट ट्रेन तो जा रही है। अरे वाह, क्या क्या? ये देखो मिनी बस। अरे वाह, प्लेन, गाड़ी, सुपर कार, ये दूसरा प्लेन। कितने सारे खिलौने लाया भाई डंपर तो इतने सारे खिलौनों का क्या करेगा? ये देखो कितने सारे खिलौने हैं। ये देखो ट्रेन कैसे आ रही है, खिलौने के अंदर से भाग रही है। वाह, ये आ गई, ये आ गई, ये आ गई। अरे वाह, चलो देखते हैं इस ट्रक में क्या है। इस ट्रक में तो भाई, चल भाई राजा। ओहो, इसमें तो गेंडा है। क्या है? अरे वाह, ये तो चीता आ गया भाई। अरे ये क्या है? ये तो लायन आ गया। और क्या है? और तो भालू राजा है। और क्या है? और तो भाई पैंथर है। फिर क्या है लास्ट में? हाथी राजा। हाथी सबका साथी। ये देखो कितना मस्त है हमारा डोरेमोन का हाउस। ये देखो कितने सारे खिलौने हैं भाई। ये देखो हमारा डंपर है। ये क्या है? चल डोरेमोन ढोल बजा। कहते ही डोरेमोन ढोल बजा रहा था, अब क्यों रुक गया भाई? बजा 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 बजा। कितना मस्त लग रहा है, रुक क्यों जाता है आराम खोर। ये देखो ट्रेन तो नहीं रुक रही। चलो अब क्या चलाएं हम इसमें? ये मिनी बस चलाते हैं। ये देखो टक्कर मार दिया प्लेन को। ये रही, ये देखो दूसरी हमारी मिनी बस। ये देखो, चलो इसको इस पर रखते हैं, देखते हैं ट्रेन कितनी दूर ले जाती है हमारी मिनी बस को। आ गई ट्रेन। अरे बाप रे, ये तो ले गई हमारी बस को। कितनी ताकत है भाई हमारी ट्रेन में तो। उतर जा उतर जा, आजा आजा। ये देखो दोनों ही गिर गई। ये क्या हुआ भाई ट्रेन के साथ? ये लो, ट्रेन को वापस पटरियों पर बैठा दिया। चलो अपनी लग्जरी गाड़ी को बैठाते हैं। ये देखो ट्रेन तो ले जा रही है भाई अपनी गाड़ी को। कितना मस्त मजा आ रहा है। ये देखो
ये देखो उतार ही नहीं रही है। अरे बाप रे, मैं उतारूंगा अब की बार। आजा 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 चलो अब इसमें मिनी बस को रखते हैं इधर। अरे बाप रे, कैसे ले जा रही है हमारी मिनी बस को। अरे वाह, हाथी राजा ने डांट लिया। साइड हो जा, साइड हो जाओ। ये देखो कैसे ले जा रही है, कितनी ताकत लगा रही है। ये देखो कितना मजा आ रहा है। चलो बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। कितनी परेशान हो रही है। ये ले तू तो चल आराम से। हाँ चलो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना बच्चों, ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। बाय टाटा। ये देखो डोरेमोन का हाउस कितना मस्त लग रहा है। बाय बच्चों। ये देखो हमारी डोरेमोन की ट्रेन हमारे पास से गुजर रही है।